एक बरोड़ी क्या सही मजाक ना। अब भाई तुम्हारा ये सर है, कोई गाड़ी का ब्रेक लगने वाला नहीं कि वो फैन रुक जाएगा। फैन है हवा देने के लिए, रोकने के लिए सर से। ओह वेरी नाइस, अच्छा है। उधर वाले को लगा कि वो उधर रुक गया है, इधर वाले को लगा कि इधर रुक गया है, दोनों आया बीच में टकरा गया। बीच में आग जल रहा है, दिखाई नहीं दे रहा, इधर से नहीं उधर से। क्या कर रही है दीदी? हो रही है साबुन से लाइव हुआ है। और अभी तो रुको, रुके क्लाइमैक्स अभी बाकी। गोबर, ओ भाई साहब, भाई साहब ये दीदी जो है ना मुंह धो रही है लाइव हुआ साबुन से, और ये भाई साहब उसमें जाके पहले तो साबुन लगा ली पूरा में, भाई साहब इधर ले आके वो उसमें गोबर रख दिया। ओह तो गोबर से मुंह धुलेंगी दीदी। पकड़ ली जिससे हाथ की न था, हाथ में वो गोल गोल गोबर का जो लोहे बना था ना वो हाथ में आ गया, तो समझ गए कि गोबर है। ये लगती है बच्ची खतरे की खिलाड़ी है। चलो देखते हैं। पकड़ लिया भाई, पकड़ लिया। अच्छा शुरू में जब पकड़ी थी ना तो ये लड़की भी एंजॉय कर रही थी कि मैं देखो मैं मतलब इसे पकड़वा लिया हूँ। यहाँ पे लड़की एंजॉय कर रही थी, लगता है कि अब छोड़ देगा लेकिन नहीं छोड़ा। ओ भाई साहब कहाँ गया वो, मार के तोड़ तोड़ फेंक दिया उसको। यार डांस कितना ऊपर कर रही है, कहाँ डांस कर रही है भाई? अच्छा भी मालूम पड़ जाएगा।
भाई साहब एक स्टेट बना हुआ है ना, डांस करने वाला स्टेट बना होता है, स्टेट के ऊपर डांस करी, लेकिन उसका वेट मतलब इतना ज़्यादा आया ना, प्रेशर नीचे से ऊपर, मतलब ऊपर से नीचे प्रेशर आया ना, वो पूरा स्टेट ही टूट गया। वेट कम कीजिए थोड़ा। ये लास्ट वीडियो है। चलो यहाँ तक तो सही है, सालन गिर गया, बच्चों को कुछ नहीं हो, लेकिन अगर सालन अगर गर्म होगा तो बच्चे का ध्यान चल जाएगा। बाकी कोई मुश्किल नहीं। वीडियो अगर अच्छा लग गया हो तो लाइक कर दीजिए। सारी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू सो मच वॉचिंग वीडियो।